देखिए हम लोग इसका मोटर सॉकेट चेंज कर दिए हैं। देखिए नया इसमें डाल दिए हैं। इसको हम लोग मोटर में चेक करते हैं। चलिए डालिए, देखते रहे। मोटर कितना का हुआ है? बिना ही बांधता है ना। ढक्कन नहीं। देखिए मेरा मोटर फाइनल हो चुका है। इसका सॉकेट चेंज हो चुका है। इसको चलाकर हम लोग चेक कर आवाज़ है या नहीं, वो आपको वीडियो में लास्ट तक बस बने रहिएगा। मेरा मोटर से कुछ भी आवाज़ नहीं है। सॉकेट चेंज एकदम परफेक्ट हुआ है।